तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस या प्रो बाइक की फुल इंजन को किस तरीके से हमें फिट करना है और आवाज़ पिकअप हर एक चीज़ किस तरीके से हमें सही करना है। तो फुल वीडियो फिट करने का आज हमने एक वीडियो जो कि आपके लिए बना के लाए हैं, जो कि बहुत ही आप अगर एक बार देखते हैं तो इस वीडियो के ज़रिए से आप काफ़ी सीख जाएंगे कि स्प्लेंडर बाइक की इंजन को किस तरीके से हमें फिट करना है और कौन सी पार्ट्स कहाँ कहाँ यानी कि लगाना है और किस तरीके से लगाना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो हमारा स्टार्ट है और आप पूरा फुल देख सकते हैं। जो कि आप पूरा फुल अगर देखते हैं तो उसमें आप कंफर्म सीख जाएंगे कि किस तरीके से हमें इंजन को फिट करना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को देखते रहिए और हमारे चैनल पर नया तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को प्रेस करें।
चल रहे हैं। चलो जी, वीडियो चल रही है। पलट देख रहा Le pila que siamo pronto.
तो जो ना तो वीडियो खराब करवाऊंगा वो तो समझ रहे। हाँ भेले ले ले रोके छोड़ करियो भाई कहाँ अंदर गला टाड़ा तो क्या वीडियो बंद करते हैं माँ बच्चे निकालो निकालो
बात वाला रुक नहीं होते कभी करो।